नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल में। आज मैं बहुत कम समय में और बहुत लाजवाब डिश कराची चिकन बनाने जा रहा हूँ। तो सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, पूरा इंडिया में भी फेमस है और पॉपुलर भी है। इसमें बहुत कम सामग्री का उपयोग होता है, तो आप लोग एक बार जरूर बनाइए और मुझे बताइए आपको कैसा लगा। तो आप लोगों का ज्यादा समय मैं नहीं लूंगा, तो चलिए अब शुरू किया जाए। सबसे पहले 5 टेबलस्पून ऑयल लेंगे और उसमें चिकन दे देंगे। और अच्छे से पकाएंगे जब तक चिकन पानी छोड़ न दे। अब 5 हरी मिर्च काट के देंगे। अब 4 पील्ड बॉइल्ड टोमेटो देंगे। फिर 1 टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट एंड 1 टेबलस्पून जिंजर पेस्ट देकर अच्छे से मिला लेंगे। और इसे 5 मिनट तक पकने के लिए रख देंगे। अब टोमेटो को अच्छे से मैश कर लेंगे। फिर 2 टेबलस्पून कोरिएंडर पाउडर, हाफ टेबलस्पून इलायची पाउडर, 1.5 टेबलस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, 2 टेबलस्पून क्यूमिन पाउडर, 1 टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर एंड 1.5 टेबलस्पून कश्मीरी चिली पाउडर देकर अच्छे से मिला लेंगे। फिर हाफ कप वाटर देंगे। सॉल्ट स्वाद अनुसार, और हाफ कप कर्ड लेकर अच्छे से मिला लेंगे। फिर 2 टेबलस्पून कसूरी मेथी देंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। अब कोरिएंडर लीव्स देकर मिला लेंगे। देखिए ग्रेवी भी थिक हो चुका है और हमारा चिकन भी पक गया है। अब हम डिश प्लेटिंग कर लेंगे।